दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जाने वाले हैं कि एक हवाई जहाज कितने रुपए में आता है। हवाई जहाज की कीमत कितनी होती है और बनाने में कितना समय लगता है। हवाई जहाज की कीमत निर्माता, मॉडल, आकार और सुविधाओं जैसे कई प्रतिबंधक तत्वों पर निर्भर करती है। एक साधारण निर्माण वाले जहाज की कीमत लगभग $100 मिलियन से अधिक होती है। उच्च तकनीकी सुविधाओं वाले लगभग $500 मिलियन कीमत के हवाई जहाज भी उपलब्ध होते हैं। हवाई जहाज बनाने में समय भी उसके आकार, मॉडल और तकनीक से अधिकाधिक निर्माताओं के अनुसार भिन्न होता है। एक सामान्य विमान आकार के जहाज का निर्माण लगभग 18 महीने या उससे कम समय में हो सकता है, लेकिन अधिक तकनीकी सुविधाओं वाले बड़े हवाई जहाज़ों के निर्माण में ये समय भी बढ़ जाता है। ऐसी और वीडियो देखने के लिए आप हमारे पेज को फॉलो कर सकते हैं। थैंक यू।